कभी सोचा है कि अगर किसी प्लेन पर जोरदार बिजली गिर जाए तो क्या होगा? क्या प्लेन क्रैश हो जाएगी या फिर कुछ और? चलो बताता हूँ। तो देखो, प्लेन की बॉडी एल्युमिनियम से बनी होती है जो बिजली का बहुत ही अच्छा कंडक्टर है और ऊपर से एक्स्ट्रा प्रोटेक्टिव लेयर भी लगी होती है जिससे बिजली गिरती तो है लेकिन वो प्लेन की बाहरी बॉडी पर घूमकर एक साइड से अंदर आए बिना दूसरी साइड से बाहर निकल जाती है। मतलब अंदर बैठे लोग बस खिड़की से चमक देखते हैं, झटका नहीं खाते। इसीलिए अब टेंशन छोड़ो क्योंकि प्लेन कोई मोबाइल चार्जर नहीं है जो स्पार्क मारकर बंद हो जाए। यहाँ रूल साफ है, बिजली आएगी, फोटो खिंचवाएगी और निकल जाएगी।